हेलो गाइस, वेलकम टू द माय यूट्यूब वीडियो। आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। सो मैं आज आ रखी हूँ अपने खेत में। और ये किसने देख रखा है, ये है देसी पालक। और इससे हम आज बनाएंगे पालक पनीर। और ये 12 मास होता है। गाइस, हम इसको तोड़ लेते हैं। ये कहीं भी लग जाता है और अपने आप भी लग जाता है। मैंने तो शादी के बाद फर्स्ट टाइम देखा इसको। किस किस ने इसकी सब्ज़ी खाई है और किस किस ने इसका रायता भी खाया है, कमेंट में ज़रूर बताना। इसमें फूल भी लगते हैं, देखो छोटे छोटे पिंक कलर के फूल लगे हैं इसमें। देखो कहाँ कहाँ हो रखा है, ये अपने आप हो रखा है। और ये हमारे हैं मिर्च के पौधे, जिसमें मिर्च लगी हुई है और काफ़ी बार हमने इसको खा भी दिया है। और अभी भिंडी लगाई है, भिंडी हो रही है, छोटी है अभी भिंडी। तो भाई हम इसको भी तोड़ लेते हैं, क्योंकि हम आज बना रहे हैं पालक पनीर। बहुत टेस्टी होता है ये। देखो भाई, देख कहाँ कहाँ हो रखा है, कोने कोने में हो रखा है। देखो भाई, कहीं भी लग जाता है, कहीं भी। मैंने इतना सब तोड़ लिया है। और इतना, इससे ज़्यादा थोड़ा मम्मी सुबह तोड़ के ले गई थी, बट उससे नहीं होता, मैंने इसलिए और तोड़ लिया है। और हमारे खेत में लगे हैं छोटे छोटे फूल भी लगे हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। इस कितने प्यारे प्यारे रोज़ लगे हुए हैं। इनको देख के तोड़ने का मन तो नहीं करता, पर पूजा पाठ के लिए तोड़ना पड़ता है इनको। देखो यहाँ भी लगे हुए हैं, अभी और लग रहे हैं। हमने अचारी भी लगा रखी है। और यहाँ से मम्मी तोड़ के ले गई थी सुबह, और बहुत सारा लग जाता है इनमें। देखिए गाइस, कहीं पे भी हो जाता है, कहीं पे। शाम का सीन कितना प्यारा लगता है ये। हमारे पपीते भी लगे हैं और ये अमरूद का पेड़ भी है। और सूरज कितना प्यारा लग रहा है। मेरी लड़की अपने मामा के साथ घूम रही है। भाव्या, भाव्या, बाबू। कि हमारे लीची के पेड़ हैं, देखो लीची लगी हुई है। और कितने सारे लीची तोते गिरा के फेंक रहे हैं। देखो एक साथ इन्होंने अभी गिराई है ये। इस बार की तो लीची शायद मिलनी मुश्किल है, मौसम भी ख़राब हो रहा है। ये मेरे पति हैं। गाइस, खेत से रोज़ आम गिर रहे हैं और मेरे को इतना बुरा लग रहा है। मैं आम वैसे कम पसंद करती हूँ, इस बार फल बहुत ज़्यादा कम आया है। देखिए आपको फल कहीं कहीं पे नज़र आ रहा होगा। और यहाँ इतने सारे आम गिरे हैं, इतने बड़े बड़े आम गिरे हैं। देखिए गाइस, इतने बड़े बड़े आम गिरे हैं। ये गाइस अब भी गिरा है, जस्ट अब भी। ऐसा भी तोते गिरा रहे, तोते गिरा रहे हैं। देखो भाग गया। देखिए गाइस, वो आम के पेड़ में तोते जा रहे हैं सब। देखिए गाइस, कितने सारे तोते गए। इस बार लगता है आम खाने को मिलेंगे ही। कितने सारे आम गिराए गाइस, देखो अब भी गिराया। देखो गाइस, एक वो है हमारा आम पेड़। तोते देखिए गाइस कितने सारे हैं। तो गाइस देखो आम है। देखो गाइस, ये आम तोते ने अब भी गिराया है, सिर्फ काट के गिरा रहे हैं। ये आम भी अभी गिराया उन्होंने। गाइस, ये हमारा अमरूद का पेड़ है, बट ये ऐसा पेड़ है जो मुझे कभी अमरूद खाने के लिए नहीं मिलते हैं।
चिड़ियाँ सब खा जाती हैं। देखो जब से मैं आई हूँ तब से इसमें छोटे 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 अमरूद लगे हुए हैं। ये खाने के लिए तो नहीं मिलते, इनको चिड़ियाँ खा। देखो गाइस कितने सारे तोते हैं। देखो गाइस एक और आम गिरा हुआ। देखो तोते बैठे हैं। इस पेड़ के अमरूद हमें खाने के लिए ही नहीं मिलते कभी, मुश्किल से 1 या 2। और साथ में इसमें लेमन का भी पेड़ है, जिसमें छोटे छोटे लेमन भी लगे हुए हैं, बड़े भी लगे हैं, छोटे भी लगे हैं। ये छोटू सा है, वो बड़े बड़े भी लगे हैं।